ये देख सकते हैं आप लोग, जो कि ये बेगूसराय का स्टेशन रोड का ये हाल है। बहुत ज़्यादा बारिश होने से ये स्टेशन रोड के गली में रास्ता में पूरा पानी जाम लग गया है, जो कि यात्रियों को बहुत कष्ट हो रहा है। और इस जगह पे मेरा शांति केयर क्लिनिक है, जो कि क्लिनिक के आगे का ये रास्ता गया हुआ है, जो कि मेरा पेशेंट को भी आने में बहुत तकलीफ़ होता है। थोड़ा सरकार इस पे भी थोड़ा ध्यान दें ताकि यात्रियों को सुविधा हो।